ये अरे यार ये तो उखड़ ही नहीं रहा। अरे राजू तेरे से इतना सारा पेड़ नहीं उखड़ रहा। चल हटा देख मैं कैसे इस पेड़ को एक चुटकी में उखाड़ देता हूँ। अरे यार ये पेड़ तो उखड़ ही नहीं रहा। राजू देख क्या रहा है, तू भी हाथ लगवा। ये लो नहीं उखड़ रहा यार। अबे यार रिंकू साला ये गोभी का पेड़ है या फिर किसी और चीज का? साला इतना सारा पेड़ 2 आदमियों से नहीं उखड़ रहा। अबे तुम दोनों हटो सालो, देखो मैं अभी इस पेड़ को कैसे उखेड़ देता हूँ एक चुटकी में। हाँ लो भाई तुम भी अपना दम दिखाओ, कितना दम है तुम्हारे अंदर। अबे हाँ हटो, देखो ये अभी कैसे उखड़ता है ये। कैसा लगा हम दोनों का मजाक?